आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। ये मेरा खूबसूरत सा एडेनियम है, ग्राफ्टेड एडेनियम। इसमें पिंक कलर के बहुत ही खूबसूरत फूल आते हैं, लेकिन ये प्लांट मेरा धीरे धीरे ख़राब हो रहा है। इसका कारण है ग्राफ्टेड पार्ट्स के नीचे से जो ब्रांचेज निकली है, मैंने उसे काटा नहीं, इसके कारण वो प्लांट ख़राब हो रहा है। पहले इसमें बहुत सारे फूल आते थे, लेकिन इस बार फूल बहुत ही कम आए। कारण था नीचे जो सकट्स निकल गई हैं उसमें फूल आ रहे थे। सकट्स को तुरंत काट कर हटा देना चाहिए, क्योंकि वो नीचे से पोषक तत्व लेकर अपने ग्राफ्टेड पार्ट को कमज़ोर कर देती हैं। इसके कारण ग्राफ्टेड भाग में फूल कम आते हैं और उसकी डाल धीरे धीरे सूखने लगती है। सकट्स में इतने सारे फूल आए हुए थे कि मेरा काटने का मन नहीं हो रहा था। उसी का ये नतीजा है, मेरा ग्राफ्टेड भाग में फूल बहुत कम आने लगे। तो आज मैंने सोचा इन्हें काट कर हटा देना ही सही है। इसमें बहुत सारे एडेनियम के छोटे छोटे प्लांट्स भी उग आए हैं। अगर आपके ग्राफ्टेड प्लांट में अगर सकट्स हो तो उसे तुरंत काट के हटा दें। मेरा प्लांट तो मरते मरते बच गया। कुछ डाल सूखना शुरू हो गए थे। कुछ लेट होते तो शायद मेरा पूरा प्लांट ख़त्म हो जाता। आप इसकी कटिंग को फेंकें नहीं, इसकी कटिंग भी लग जाती है। इसकी कटिंग से भी प्लांट तैयार किए जा सकते हैं। कटे हुए भाग पे फंगिसाइड या फिर दालचीनी का पाउडर लगाएं, ताकि फंगस नहीं लगे प्लांट में। अगर सकट्स नहीं हटाते हैं तो वह तेज़ी से बढ़ती है और ग्राफ्टेड हिस्से की वृद्धि को रोक देती है। इसलिए बहुत ही ज़रूरी है सकट्स को काट कर हटा देना।